अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल अमेजिंग फूड विद सिद्रा। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूंगी वो है चिकन शवारमा। तो सबसे पहले मैंने लिया है बोनलेस चिकन हाफ kg, अब इसमें हम ऐड करेंगे जो वेजिटेबल खीरा, बंद गोभी, प्याज, गाजर, शिमला मिर्च। तो सबसे पहले हम पैन में ऑयल डालेंगे और प्याज को फ्राई करेंगे। हमारे प्याज गोल्डन हो चुके हैं। अब इसमें हम चिकन ऐड करेंगे और चिकन को भी अच्छे से फ्राई करेंगे। अब इसमें हम लाल मिर्च ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, काली मिर्च ऐड करेंगे, इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, गरम मसाला ऐड करेंगे, उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। चिकन बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसमें हम सोया सॉस ऐड करेंगे, विनेगर ऐड करेंगे, इससे चिकन का फ्लेवर अच्छा आता है। अब ये बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम शवारमा ब्रेड को गरम करेंगे। हमने शवारमा ब्रेड को गरम कर लिया है। इस तरह तमाम शवारमा ब्रेड को गरम करेंगे। अब हम अपना शवारमा रेडी करेंगे। सबसे पहले हम मायोनीज लाएंगे, इसके ऊपर हम चिली सॉस ऐड करेंगे, इसके ऊपर हम चिकन ऐड करेंगे, अब इसके ऊपर हम खीरा ऐड करेंगे, बंद गोभी ऐड करेंगे,
प्याज ऐड करेंगे, गाजर ऐड करेंगे और शिमला मिर्च ऐड करेंगे। शॉर्मा बिल्कुल रेडी हो चुका है। हमारे मज़ेदार से चिकन शॉर्मा बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।